सो वूपिंग कप के बारे में आपने सुना होगा। हिंदी में क्या बोलते हैं इसे आप मुझे बताइए। तो वूपिंग कप जब होता है, बच्चों को होता है ये, आप याद रखना कि ये 0 से मतलब 1 साल के बच्चों तक होता है। बड़े बच्चों को भी होता है, चिल्ड्रंस में होता है या अदर पॉपुलेशन में होता है कि नहीं, ये आप मुझे बताइए। तो इसका ट्रीटमेंट क्या है, ठीक है। और आप कैसे पता होगे क्योंकि नॉर्मली भी खांसी होती है बच्चों को, तो ये वूपिंग कफ की खांसी है या नॉर्मल खांसी है, ये कैसे पता करोगे, ये आप मुझे बताइए। और किस तरीके से इसका डिटेक्शन होता है और क्या ट्रीटमेंट आपको करना है, ये आप मुझे बताइए।